अस्सलाम वालेकुम। मैं इस टाइम अपने बड़े प्यारे भाई के साथ मौजूद हूँ। इधर ट्रेल 3 में हाइकिंग कर रहे हैं। हाय। और सर से यही बात अभी हो रही थी कि जो हमारा टॉपिक है कि लाइफ में अच्छा इंसान कैसे बना जा सकता है। जी सर बताएं। ये अहमद भाई के साथ हमारी हाइकिंग चल रही है। दिखाएं अहमद भाई इधर से माशाल्लाह। इट्स वंडरफुल ट्रैक फॉर पीपल ओवर हेल्थ कॉन्शियस। सेहत के लिए मैं कहता हूँ जो सबसे बुनियादी ज़रूरत है वो है एक्सरसाइज। इससे ये होता है कि आपको बहुत सारी ऐसी जो डिजीज़ेज़ हैं उनसे बचा जा सकता है। जी सर बिल्कुल सही कहा आपने। और आज के दौर में जिस तरह लोग जो जिनको हर दूसरे बंदे को डायबिटीज़ का पेशेंट है, किसी को खुराक की वजह से, वैसे मेंटली तौर पे स्ट्रेस हैं लोग ड्यू टू पॉलिटिकल कंडीशंस। तो अगर आप हाइकिंग पे जाते हैं या एक्सरसाइज करते हैं तो आप अपनी एक तो सिर्फ ना फैट को बर्न करते हैं, बल्कि मेंटली तौर पे आपको बहुत सुकून मिलता है। तो अभी अहमद भाई के साथ जो हमारी टॉपिक चल रहा था कि हाउ टू बी ए गुड ह्यूमन बीइंग, एक अच्छा इंसान जो है वो कैसे बना जा सकता है। तो मेरी इनके साथ काफ़ी एक बड़ी गहरी और पुरानी दोस्ती है। जो सबसे पहली चीज़ है इसके अंदर मैं कहता हूँ बी पोलाइट। पोलाइट हो लोगों के साथ जो है, एक बड़े प्यार से उनसे बात करें, पोलाइट होके बात करें, उनको रिस्पेक्ट दें, अपने आप को रिस्पेक्ट दें। अगर आपकी गलती है उसको एक्सेप्ट कर लें, कुछ भी नहीं होता। अपने अंदर बर्दाश्त करने की थोड़ी सी आजकल कमी है, उसको डालें। हालात अल्लाह करेगा अच्छे हो जाएंगे। ये चीज़ें होती हैं पूरी दुनिया के अंदर। इन्फ्लेशन भी आता है, महंगाई भी होती है, लेकिन कभी भी इंसान को, चाहे एक अच्छा जो प्लेयर होता है, एक अच्छा इंसान होता है, उसको गुस्सा नहीं करना चाहिए। और ये जो मिट्टी है, ये जो सॉइल है, इसकी रिस्पेक्ट करें, इसके ऊपर गंदगी को ना फैलाएं। और हमेशा कुछ लोग नेगेटिव होते हैं तो आप उस नेगेटिविटी को ख़त्म करने की रीज़न बने, लोगों को इज्जत दें। सर ये बिल्कुल सर आपने बिल्कुल ठीक कहा सर। तो आपकी सर मैं एक एक बात से सर जो है ना मैं यानी कि आप ये कह लें कि आप एक एक बात जो है ना आपने बिल्कुल सही बात की है। तो बाकी सर आज आपके साथ एक्सेस यानी कि ट्रेल पे आए हैं तो पता चला सर लाइफ कितनी यानी कि जो है ना मज़े की इस भी है और इस टफ़ भी है। खूबसूरत खूबसूरत लाइफ की कदर करें और एक अच्छा भाई बने, एक अच्छी बहन बने, एक अच्छा शोर बने, एक अच्छी बीवी बने। इस सबसे पहले मुआशरे को आप एक अच्छा इसके अंदर इंसानियत फैलाएं। इस मुआशरे के लिए किसी को ज़रूरत है कुछ पैसों की, कोई छोटे छोटे किसी को, मैं अपना वाक़या बताऊं, मैं बड़ी बात नहीं करता। मैं यहाँ पे हाइकिंग पे आता था तो ऊपर एक बंदा बैठता था, तो मैंने उसको वो छोटी सी मशीन लेके दी और वो दिहाड़ी के वो 15-20 सौ रुपये कमा रहा था। तो लोगों को ऐसी ऐसी छोटी छोटी हेल्प करें। लोग आज के महंगाई की वजह से, कुछ और चीज़ों की वजह से ज़हनी तौर पे जो तंग लोग हैं, उनके लिए खुशी का सहारा बने, उनके चेहरे पे मुस्कुराहट को फैलाएं। माशाल्लाह माशाल्लाह सर बहुत सर इंस्पिरेशन हुई सर आपसे सर। हाँ, चलते हैं माशाल्लाह अभी आपने बड़ी अच्छी सर बात की हाँ, है और ऐसा आपकी ऐसा सारी बातें जो है ना सर ये मेरे दिल ऐसा को लगी हैं सर। नहीं नहीं नहीं, ये ये सर थोड़ा हमारा कुछ और फ़र्ज़ बनता है कि हम बोल इस थोड़ा सोसाइटी को। और सर बोलना चाहिए प्लीज़। हाँ। ये अहमद भाई का प्यार है। मैं तो ये कहता हूँ कि यहाँ पे एक ये जो प्लेनेट है, इसके अंदर से हमें एक अल्लाह ने, हमारा जो मज़हब है, दुनिया के सारे मज़हब इंसानियत का दर्स देते हैं, मोहब्बत का दर्स देते हैं। और मैं कहता हूँ मोहब्बत को फैलाएं, लोगों के साथ प्यार करें। आखिरी मैं यही कहूँगा अहमद भाई से। सर जी बहुत अच्छा लगा सर। तो अभी सर हम अपने सर ऊपर मज़ीद जो है ना वो जो चढ़ाई है अपने करनी इसका शुरू करते हैं।